तुम्हें भी इस तरीके का फनी साउंड इफेक्ट्स चाहिए तो गाइस तुमको डाउनलोड करने के लिए इसमें बहुत सारे 150 प्लस है साउंड इफेक्ट। तो तुम्हें बताता हूँ कैसे डाउनलोड करना है, और मैं तुम्हें सुना नहीं सकता। बहुत सारे साउंड इफेक्ट है। तुम्हें जाना है मेरे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे एक लिंक रहेगा, उस पर क्लिक करेंगे, गूगल ड्राइव का रहेगा, वहाँ से जाके तुमको डाउनलोड करना है और सारे फनी साउंड इफेक्ट्स। अगर तुम्हें और भी किसी भी तरीके का और भी साउंड इफेक्ट या वीडियो एडिटिंग, मोशन बैकग्राउंड, अगर तुम्हें ये फायर वाला मोशन बैकग्राउंड चाहिए तो बताना, कमेंट जरूर से करना। तो वीडियो को भाई लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके डाउनलोड कर लो, एंड वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। तो गुड बाय भाई, फिर मिलते, पहले देखो यहाँ तक।